पहले तो प्रडिक्ट नहीं कर पाते थे कि शेलिंग कब होगी क्योंकि बॉर्डर का एरिया है यहाँ पे कभी भी कुछ भी हो जाता है तो कम्युनिटी सिंगल हाउस होल्ड वो हमें रेडी ही मिलते हैं जो कम्युनिटी बंकर्स इनको हमें प्रिपेयर करना पड़ता है टाइमली और आज के डेट में जो पहलगाम में हुआ अगर उसका रिटेलिएट हिंदुस्तान नहीं करेगा तो वो शर्म की बात हो जाएगी हमारे लिए तो हम बॉर्डर वासी हैं इसीलिए जो हिंदुस्तान में होगा वो सबसे पहले इफेक्टेड तो हमारे एरियाज होते हैं तो हम लोग उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कि अगर कुछ भी होता है वी आर रेडी फॉर दैट हिंदुस्तान को ये सोचने की गवर्नमेंट को ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि बॉर्डर के ऊपर हमारे लोग हैं वो सेफ रहेंगे या नहीं रहेंगे हम लोग किसी तरह तरीके से उनके हाथ नहीं बांधना चाहते अब जो होगा वो आर पार का होने दीजिए क्योंकि जो वो इन्होंने हालात के निहत्ते लोगों के ऊपर वार किया इन लोगों ने हमारे शहीदों जवानों को शहीद किया हमारे साथ जो जो भी हुआ आज उसका इतना दुख है कि हमारे दुख उनके सामने बहुत कम पड़ गए तो दैट्स वाई हम लोग अपने पब्लिक के लिए अपने लोगों के लिए जो हमारी कम्युनिटी बांकर जो हमारे सेफर जोन है उनको रेडी कर रहे फॉर दैट कि अगर कल को कुछ भी होता है तो वो ये रेडी हमारी तमाम माहिती थी, थी अपडेट रहो एस नाइन न्यूज साथ